चलो आओ देखते हैं मूवीज के साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं। नंबर 1, भाई मूवीज में तुम जो बंदूक के रिलोड होने की आवाज सुनते हो वो कुछ ऐसे दरवाजे की लॉक से निकाला जाता है। नंबर 2, और पुराने मूवीज में घोड़े गाड़ी या बग्गी की जो आवाज सुनते हो उसे ऐसे पुराने दरवाजे की मदद से बनाते हैं। नंबर 3, अब सुपर हीरो वाली मूवीज में लेजर गन की आवाज के लिए इन्होंने इसका इस्तेमाल किया था। नंबर 4, और मूवीज में बारिश की आवाज के लिए ऐसे पॉलीथीन का यूज किया जाता है।